कपी फिश और मोली फिश ने अगर धूप को अगर अच्छा सर्वे करता दोस्तों, क्या मान ली मेरा रेड फाइटर फिश ने अगर ब्रीडिंग सेटअप करके अच्छा बच्चा भी निकाला गाइस। ये धूप पड़ने धूप में देखो गाइस, ये अगर बहुत अगर लकी मछली गाइस, एक जना के पास में सेल्स कर दिया, फिर भी मैं लिया गाइस, ले को रखो था पड़िया सो धूप में। क्या देखो क्या करूँ मान ली दोस्तों, ये अगर धूप सहा नहीं सो देखो दोस्तों, पूरा मछली किसे मार लगा था दोस्तों। ये बिजनेस में अगर मछली बिकाए तो अगर पैसे आ रहा है, हमारे तो बेच जा रहा है, क्या करना मान ली दोस्तों। ओके दोस्तों, वीडियो पसंद